हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल एडिट टेक। आज हम आपके लिए लाया है हैवेल्स का 3 लीटर का गीजर। अभी ठंडा का मौसम आ रहा है तो गीजर तो आपको चाहिए होगा। इसका प्राइस बहुत ही रिजनेबल है। इसका MRP है 5000, मार्केट प्राइस आपको मिल जाएगा 4000। और इस पर आपका जो फ्लेक्सिबल पाइप आपको फ्री में मिलेगा और इसका जो क्लैम है ये भी साथ में आएगा। ये देखिए, दो फ्लेक्सिबल पाइप वहाँ पर लिखा हुआ है। 2019 का मॉडल है ये। जैसे कि MRP 5000 है, अप्रोच 5025। इसका अनबॉक्सिंग रहेगा। इसका मॉडल है ओपल PC जो 2019 का मॉडल है। 5 साल का वारंटी मिलेगा इसको। जो फ्लेक्सिबल जो पाइप आपको बोला था, ये 2 पाइप है जो इसका अंदर मिलेगा। और ये जो वॉल माउंटेड जो क्लैम्प है और गीजर ये आप ओपनिंग हो रहा है, इंस्टेंट हो जाएगा। आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। ये वारंटी कार्ड और मैनुअल बुक है। गीज़र अभी ओपन हो गया। लुक बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है। और इसमें देखिए कैपेसिटी भी दिया हुआ है, लो मीडियम हाई टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए। ये इजी टू फिटिंग है, आराम से आप इजीली इसको आप फिटिंग कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब करके लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।